लेना तो मुझे एक्सेल ही है। फाइनली मिल ही गया। अभी आपको दिखाएंगे कि कैसा टेस्ट है। कटिंग वटिंग सही करेगा। सब सही करेगा। चार्ज अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? ठीक है, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज हम हाजिर हुए एक और व्लॉग के साथ। तो दरअसल सीन कुछ ऐसा है कि अभी मैं इधर आया हुआ हूँ शारजा में। तो गाड़ी में थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, गाड़ी थोड़ा इशू कर रही है, मतलब स्टार्टिंग ट्रबल हो रहा है और थोड़ा साउंड आ रहा है गाड़ी में से। तो वो साउंड ख़त्म करना आई थिंक मेरे ख्याल से कैंची हो तो इसका साउंड है। तो अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। अच्छा, तो मैकेनिक के पास आया। अभी मैकेनिक का कहना ये है कि भाई इसका सामान आप मार्केट से लेके आ जाओ, हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं। इसका मेरे ख्याल से कह रहा कैंची और एक्सेल का काम है। तो अभी मैं मार्केट जा रहा हूँ स्क्रैप की, वहाँ जाते हैं, थोड़ा घूमते हैं, आपको दिखाते हैं। तो चलो भाई, मार्केट में पहुँच गए आखिरकार। सारा ये कार मार्केट है पूरी। इसमें देखो गाड़ियों का पूरा सामान कंप्लीट, ये हार्न वाला सिस्टम है सारा। और ये क्या है यार, ये आई थिंक दरअसल मुझे चाहिए तो यही वाला एक्सेल ही, लेकिन अभी कंफर्म नहीं पता कि कौन सा वाला है। लेना तो मुझे एक्सेल ही है। अच्छा, इधर दुबई के अंदर ये सारा जो ब्रांड न्यू गाड़ियाँ होती है, ब्रांड न्यू गाड़ियों का माल सारा कटिंग किया हुआ है। ये नहीं है कि ख़त्म है, बिल्कुल ओरिजिनल माल है, ये ओरिजिनल क्वालिटी का। आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हो इजीली, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। गर्मी बहुत ज़्यादा है मार्केट में ना, बहुत ज़्यादा। ये सारा एरिया शायद 3 नंबर का है, लेकिन इसमें काफ़ी सारी दुकानें बंद भी हुई है, काफ़ी सारी। तो अभी जिस टाइम मैं आया हूँ ना, उस वक्त यहाँ पर मार्केटें हो जाती बंद। जिस टाइम मैं आया उस वक्त मार्केटें भी बंद हो जाती है। तो अभी इसको हो गया हूँ मैं लेट, बाहर हो गई बहुत गर्मी। सामान तो ले लिया है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी बाहर, बेइंतहा की गर्मी है। तो सामान ले लिया है, अभी जाते हैं मैकेनिक के पास, इसको फिट करवाते हैं। तो इतनी गर्मी में तो घूम फिर के थक गए। पहले जूस वूस पी लेते सामने मार्केट से। अच्छा, जूस पीते फिर चलते हैं मार्केट से, जूस पीते। ये कौन सा वाला है? ये वाला नहीं, ये वाला आई थिंक स्ट्रॉबेरी सही है। जब गर्मी ज़्यादा हो तो जूस लाजमी पीना चाहिए, जूस के बगैर गुजारा नहीं होता। तो गर्मी में कुछ पियो लाजमी। कितने टाइम का बैकअप है इसमें? 1 घंटा। 1 घंटे का फुल। और इसके अंदर कितने नंबर है? 6 नंबर तक, 12 नंबर। और इसके अलावा कौन सी है? इसके अलावा 50 वाला है। इसका हाँ, ये स्टैंड इसका 4250। 4250। या मतलब पाकिस्तानी करेंसी में हो गया ये 4,000 4,000 के ऊपर। ऊपर 4,000। तो इतना महंगा है, तो फिर ये तो पाकिस्तान में 1500 का है। देख लो अच्छा हो, जिसमें सारे फंक्शन भी हो। अब इसके अंदर वो फंक्शन नहीं है कि मतलब गाड़ी को बिल्कुल क्लीन करने वाला। इसमें 59 है, ये बाद में 59 वाले। ये वाला दिखाओ, ये वाला। ये वाला हाँ, इसमें गाड़ी को क्लीन करने वाला फंक्शन है। हाँ, इसमें बिल्कुल क्लीन, जो 0 होता है बिल्कुल। कटिंग वटिंग सही करेगा। सब सही करेगा। चार्जिंग का मुश्किल होता है। अच्छा, ये वाला जो है साइड वाला, मतलब छोटे बाल काटने के लिए। सही है ये वाला। ये वाला पैक कर दो एक। लेने में फिर जूस लेने आया था, मशीन भी मुझे पसंद आ गई, मशीन भी ले ली। ये देखो, अभी गाड़ी में जाके बैठते हैं। इतनी गर्मी में, गर्मी बहुत ज़्यादा है भाई। सख्त गर्मी के अंदर जब ठंडी ठंडी कोई चीज़ जाती है ना, शरबत हो जाए, दूध हो जाए, कुछ भी हो जाए,
तो ठंडा सीने से लेकर पेट तक ऐसे गुजरती ना, तो ऐसा सुकून मिलता है जैसे करंट नहीं लग रहा होता इंसान को, ऐसा करंट लगता है अंदर से पूरा। अच्छा एक काम तो करें, वो बिल्कुल नीचे आपके ना सब्सक्राइब का बटन है, उसको दबा दीजिए, ठीक है? कर रहे हो ना? चलो कर लो करो। वो देखो आपके नीचे राइट साइड में सब्सक्राइब का बटन है, वो करो। और लेफ्ट साइड में आपका लाइक का बटन है, वो भी दबा दो, ठीक है? और कमेंट के अंदर अपनी राय का इजहार लाजमी करो, ठीक है ना? और मुझे पता तुम करोगे यार, कुछ ना कुछ तो कर दो भाई, इतनी मेहनत से तो गर्मी के अंदर तुम्हारे लिए वीडियो लेके आ रहा हूँ, कर दो भाई काम। देखो यार, मैकेनिक के पास आया हूँ, यहाँ पर मैकेनिक के पास आते साथ ही ना फ़ोन आ गया हॉस्पिटल से। वो कह रहे भाई इमरजेंसी यूपीएस इंस्टॉल किया था, वो ख़राब हो गया। तो अभी वो यूपीएस जो ख़राब हुआ है ना, उसको रिपेयर करने जाना है। तो इमरजेंसी कॉल आई, तो अभी आपका भाई खाना भी वहीं खाएगा। तो चले फाइनली काम ख़त्म हुआ, तो अभी हम लोग हाजिर हुए यहाँ पर यूनियन कॉप हाइपर मार्केट में। तो यहाँ पर आज दोबारा से अल्बेक का डबल चीज़ बर्गर ट्राई करेंगे। बहुत मज़े का नाम सुना है, आज ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर रश तो बहुत होता है, चले अंदर चल के देखते हैं। अभी इस काउंटर में हमारा बिल बन रहा है, आगे जाके हमारी कलेक्शन होगी। तो चले फाइनली हमें हमारा ऑर्डर मिल गया। तो अभी बैठ के गाड़ी में खाते हैं, क्योंकि अंदर तो रश बहुत है। आ गया खोलो दरवाज़ा खोलो। तुमने नहीं पीनी बोतल? क्यों नहीं पीनी मैंने? फिर एक तो नहीं होगा। दोनों पिएगा ना, आधी आधी मोहब्बत बढ़ेगी। इतने मोहब्बत मुझे लेके क्या आया पहले ये बता। जंबो लेके आया। वो क्या था जंबो? पता नहीं। डील नहीं है ना जो भाई, ये जंबो ये वाला था, ये वाला लेके आया मैं। तो भाई ये है डबल चीज़ मायोनीज वीआईपी बर्गर, बहुत डिलीशियस है। जाओ पूछ के मेरे पास एक दिरहम भी नहीं निकला तो फिर इतना महंगा खाना खाने के लिए जरूरत है। चलो ख़त्म हुआ, अंदर डालो। अभी बारी आ गई बोतल की। ये किसकी रेसिपी? ये बिल बढ़ा था मैंने। किसका? क्या करने का बिल बढ़ा? जल्दी करो, मैं गाड़ी बाहर करवाने के लिए जाने का। तो दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करो, ठीक है? छोटे-छोटे पीस ये वाला वीडियो शूट करो। अच्छा देखो, ये जो है ना आपका, ये बराबर में लुल्लू माल है, वो सॉरी नेस्टो माल है। ये अभी हम लोग जा रहे हैं, क्या कहते हैं, घर की तरफ अपने। बस काम खत्म हुआ, बोतल फिनिश हुई। तो दोस्तों बात ऐसी है कि हम लोगों को संडे के दिन आ गया था काम, हमें इमरजेंसी कॉल पे जाना पड़ा था वहाँ इंस्टॉलेशन के लिए। तो अभी भूख लग रही थी, हमने फिर खा लिया बर्गर। तो बस अभी यही ये सिस्टम कि आप अभी सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को, ठीक है? फटाफट, ठीक है? और ये इंसान इंतहाई नाशुक्र इंसान है। इसको बर्गर खाने के बाद भी, मेरी जेब से खर्च करवाने के बाद भी इसको सुकून नहीं मिला। बहुत नाशुक्र इंसान है, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।